हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हैकरबाज यूट्यूब चैनल। फ्रेंड, आज मैं हाजिर हूँ अपनी न्यू वीडियो के साथ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने टिकटॉक के किसी भी वीडियो का म्यूज़िक साउंड किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं सिर्फ एक ऐप की मदद से, जिसका नाम है विडमेट। तो ये ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उसको जाकर सिंपल डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे मैंने इस वीडियो का साउंड डाउनलोड करना है, तो मैं इसको इस सिंपल म्यूज़िक का गोल सा साइन बना हुआ है, इसको क्लिक करके यहाँ आपको शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको क्लिक करके तो आप सिंपल इधर से कॉपी लिंक कर लें। अब आपको सीधा विडमेट में आना है और ये ऊपर सर्च और एंटर यूआरएल पे आपको वो लिंक पेस्ट कर देना है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आगे ये वही वीडियो, तो आप यहाँ पे आपको ये नीचे डाउनलोड का साइन दिख रहा है, इसको क्लिक करके तो सिंपल आपको इसको MP3 में डाउनलोड करना होगा। MP3 में आपका ऑडियो होगा और MP4 में आपका वीडियो डाउनलोड होगा। तो आपको MP3 में डाउनलोड कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा सॉन्ग डाउनलोड भी हो गया। मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। अब मैं आपको इसको रिंगटोन भी सेट करके दिखा देता हूँ। तो ये इधर मैंने ये वाला म्यूज़िक सेलेक्ट कर लिया। मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। यहाँ से आपको डन करना होगा, तो आपके ये रिंगटोन भी सेट हो गया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आओगे। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो मिलते हैं अपनी वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।